Welcome, kids, to your social studies class with your mentor Aparajita. And children, let's start our book Jelly Bean Journeys in Social Studies, Class 4th by Brain Root Series. Okay, so today, are you all ready to learn something new? So we start here with chapter number 8, that is Mineral Resources of India. Aaj hum padhenge India ke kaun kaun se mineral resources hain. So let's start it with sum and substance. The topics we are going to cover are minerals, then types of minerals. Kitne tarah ke minerals hote hain? Metallic minerals and non-metallic minerals. Then conservation of mineral resources. Mineral resources ka conservation kis tarah se kiya jata hai? Now, look at the pictures and answer the following. So let's retrieve, let's find out. कुछ पिक्चर्स दी गई हैं यहाँ पे. देखिए, दिस इज दीज आर ज्वेलरीज. ओके, दिस इज अ व्हीकल, अ कार इज हियर. देन सम यूटेंसिल्स आर हियर एंड दीज आर द दिस इज कोल. ओके, नेम अ मेटल व्हिच इज यूज्ड टू मेक ज्वेलरी. ज्वेलरी बनाने के लिए कौन सा मेटल यूज किया जाता है? इट्स द गोल्ड. Fine. So write down gold here. What do vehicles run on? Vehicles kis pe chalti hain? Kya hai ye? What are these? They run on wheels. What are cooking utensils made up of? जो खाना बनाने के लिए utensils हम use करते हैं, बर्तन use करते हैं, वो किसके होते हैं? Mainly they are of steel. So steel. And what is coal used for? Coal kis liye use kiya jata hai? It's used for burning. Coal is used for burning. Fine, children. Now let's move further. Let's read about the minerals. Minerals are the substances that are naturally present in pure form on the earth. Minerals wo substances hain जो कि नेचुरली और बिल्कुल प्योर फॉर्म में अर्थ पे प्रेजेंट है. द इम्पॉर्टेंट मिनरल्स फाउंड इन इंडिया आर. अब इंडिया में बहुत सारे अलग अलग तरह के मिनरल्स पाए जाते हैं. व्हाट आर दे? आयरन, एल्यूमिनियम, कॉपर, कोल, गोल्ड, सिल्वर एट्सेट्रा. मिनरल्स आर नॉट मेड बाय मैन. ये इंसान नहीं बनाता है मिनरल्स को. दे आर फाउंड इन रॉक्स. कहाँ पाए जाते हैं मिनरल? रॉक्स से. Rocks contain minerals. Rocks mein minerals hote hain. Minerals from which metals can be extracted are called ores. Aur wo minerals jisme se metal nikala ja sakta hai, unhe kaha jata hai ores. Fine. India has vast reserves of good quality iron ore. India mein bahut vast reserves hain kiske? Iron ore. The place from where a mineral is taken out is called a mine. जहाँ से ये minerals निकाले जाते हैं वो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है mine. You all must have heard about coal mine, gold mine. ये सब mines के बारे में आपने सुना होगा. So यहाँ से क्या होता है? Minerals extract किया जाता है, minerals निकाले जाते हैं. Types of minerals. On the basis of their composition, minerals are broadly classified into two categories. Minerals ke two categories hoti hain, metallic minerals and non-metallic minerals. Now, interpretation. The mineral chlorine is present in the water you drink. Hum jo pani peete hain, usme kaun sa mineral hota hai? Chlorine hota hai. Let's read about the metallic minerals here. Metallic minerals are those minerals from which metals can be extracted. Metallic mineral wo mineral hai jisme se ki kya nikala ja sakta hai? Metals. Extract kiya jana matlab nikala jana. Such as, ab wo kya kya hai, kaun kaun se hai? Such as iron, then copper, aluminium, bauxite, gold, silver, manganese. The ores from the mines are melted in factories to obtain the pure metal. अब जो ores होते हैं, ores को क्या किया जाता है?
जो माइंस में से ओर्स निकाले जाते हैं उसको फैक्ट्रीज में ले जाके मेल्ट किया जाता है, पहले पिघलाया जाता है और उसके बाद उसमें से प्योर मेटल निकलता है। आयरन, आयरन इज वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेटल्स। सबसे इम्पॉर्टेंट मेटल कौन सा है? आयरन। इट इज हार्ड एंड ड्यूरेबल। ये हार्ड भी है और ड्यूरेबल भी है। आयरन ओर इज द मेन रिसोर्स फॉर एनी कंट्रीज डेवलपमेंट। इट इज कॉल्ड द बैकबोन ऑफ द सिविलाइजेशन। सिविलाइजेशन की बैकबोन कहा जाता है आयरन को। इट इज यूज फॉर मेकिंग, अब आयरन से क्या क्या बनते हैं? इट इज यूज फॉर मेकिंग टूल्स, यूटेंसिल्स, ब्रिजेस, रेलवे कोचेस एंड इंजन्स। मोस्ट ऑफ द आयरन माइंस आर लोकेटेड इन, अब ज्यादातर आयरन माइंस जो हैं वो कहाँ कहाँ हैं? झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ओडिशा, कर्नाटका एंड गोवा। There are big factories in Jamshedpur. अब factories, इसकी factories कहाँ कहाँ हैं? Jamshedpur, Durgapur, Bhilai, Rourkela and Bokaro, where iron and steel are made from iron ore. अब जो iron ore है इसमें से iron और steel बनाया जाता है इन सब जगहों पर। यहाँ पर factories हैं इसकी। India exports iron ore to countries like Japan. और इंडिया आयरन ओर किसको एक्सपोर्ट करता है? जापान को। दिस इज आयरन ओर, सी। नाउ इंटरप्रिटेशन वंस मोर। इंडिया हैज अबाउट 1/4 ऑफ द वर्ल्ड्स आयरन ओर डिपॉजिट्स। पूरी दुनिया का 1/4 आयरन ओर डिपॉजिट कहां है? इंडिया में है। नेक्स्ट मेटल इज द कॉपर। कॉपर इज यूज इन इलेक्ट्रिकल वायर्स। जो हम इलेक्ट्रिकल वायर्स देखते हैं उसके अंदर कॉपर यूज किया जाता है। इट इज ऑल्सो यूज टू मेक यूटेंसिल्स। कॉपर के यूटेंसिल्स भी बनते हैं, बर्तन भी बनते हैं। कॉपर ओर इज फाउंड इन झारखंड एंड राजस्थान। और कॉपर ओर कहाँ मिलता है? झारखंड और राजस्थान में। सी, इन दीज इलेक्ट्रिकल वायर्स, वायर्स के अंदर ये कॉपर यूज किया जाता है। इंटरप्रिटेशन, कॉपर इज द फर्स्ट मेटल टू बी डिस्कवर्ड बाई ह्यूमन्स टू मेक टूल्स एंड यूटेंसिल्स। सबसे पहला मेटल जो इंसान ने डिस्कवर किया था वो था कॉपर, जिससे कि टूल्स और यूटेंसिल्स बनाए गए थे। देन कम्स द मैगनीज। मैगनीज इज यूज टू मेक स्टील, ग्लास अलॉयज एंड ऑल्सो इन ब्लू पॉटरी। इन सब चीज़ों में किसका यूज होता है? मैगनीज का। इट इज माइंड मेनली, अब इसकी माइनिंग कहाँ होती है? इट इज माइंड मेनली इन कर्नाटका, ओडिशा, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र एंड गोवा। इट लुक्स लाइक आयरन। ये देखने में आयरन की तरह ही होता है। एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम बॉक्साइट। बॉक्साइट में से एक्सट्रैक्ट किया जाता है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम इज अ मेलेबल एंड लाइट मेटल। हल्का मेटल है ये एल्यूमिनियम। सी, दिस इज एल्यूमिनियम। It does not rust, इसमें जंग नहीं लगता। Thus, it is used for making aeroplanes, utensils, electrical cables, vehicles and other household items. इसका यूज इन सब चीज़ों को बनाने में किया जाता है क्योंकि ये रस्ट फ्री है। Reserves of bauxite are found in, अब bauxite के reserves कहाँ कहाँ मिलते हैं? ओडिशा, आंध्र प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात एंड महाराष्ट्र। देन कम्स द गोल्ड। सी, गोल्ड इज एन एक्सपेंसिव मेटल। बहुत महंगा मेटल है गोल्ड। इट इज यूज फॉर मेकिंग ज्वेलरी। इट इज माइंड एट कोलार एंड हुट्टी इन कर्नाटका। कर्नाटका में कोलार और हुट्टी में इसकी माइनिंग होती है गोल्ड की। Now comes the non-metallic minerals. अभी तक तो हम metallic minerals के बारे में पढ़ रहे थे, अब हम पढ़ेंगे non-metallic minerals. Non-metallic minerals are those minerals that do not contain metal. इन minerals में metal नहीं होता है। Some examples of non-metallic minerals are coal, petroleum, mica, limestone and salt. These are the minerals which do not contain metal. Let's read about them. First comes the mica. Mica is a bad conductor of electricity. This is mica.
Hence, it is used as an insulator for making electrical goods. अब ये बैड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का, तो इसे किस तरह से यूज़ किया जाता है? इसे इंसुलेटर की तरह यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रिक गुड्स में. द स्टेट्स प्रोड्यूसिंग माइका, अब कौन कौन से स्टेट्स में माइका मिलता है? झारखंड, बिहार, राजस्थान, आंध्र प्रदेश एंड केरला. इंटरप्रिटेशन अगेन, इंडिया इज वन ऑफ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ माइका, वन ऑफ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ माइका इन द वर्ल्ड. Then the limestone. Limestone is used for making cement. Limestone से क्या बनता है? Cement, जो कि घरों को बनाने में use किया जाता है. Its deposits are found in the states of, अब ये कहाँ कहाँ मिलता है? मध्य प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटका and गुजरात. Coal. Coal is used for a variety of purposes that include cooking, heating and producing electricity in various industries. अब कोल का यूज कहाँ कहाँ होता है, किस किस चीज में कोल का यूज होता है? कुकिंग करने में, हीटिंग के लिए और इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए अलग अलग इंडस्ट्रीज में. इन इंडिया कोल माइंस आर फाउंड इन, अब कोल माइंस कहाँ कहाँ है इंडिया में? झारखंड, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़ एंड मध्य प्रदेश. नेक्स्ट इज पेट्रोलियम. ये हम क्या पढ़ रहे हैं? नॉन मेटालिक मिनरल्स. पेट्रोलियम और मिनरल ऑयल इज अ डार्क एंड थिक लिक्विड, ये लिक्विड फॉर्म में होता है और ये एक मिनरल ऑयल है, इसको मिनरल ऑयल भी कहा जाता है. डार्क होता है बहुत कलर इसका और ये थिक भी होता है, डेंसिटी इसकी थिक होती है. इट इज ऑल्सो फाउंड डीप इनसाइड द अर्थ. मिनरल ओर और क्रूड ऑयल इज रिफाइंड टू मेक, अब ये जो मिनरल ओर है या इस क्रूड ऑयल है इसको क्या किया जाता है? रिफाइन किया जाता है. रिफाइन करने के बाद क्या बनता है? पेट्रोल, डीजल, केरोसिन एंड कुकिंग गैस. दीज आर मेनली यूज्ड एज फ्यूल्स. वेल्स आर डग टू रीच द ऑयल, क्योंकि ये अर्थ के अंदर नीचे बहुत डीप में पाया जाता है, तो क्या डग किया जाता है, क्या खोदा जाता है? वेल्स खोदे जाते हैं इस ऑयल तक पहुँचने के लिए. An area with a number of oil wells is called oil field. जिस एरिया में बहुत सारे oil wells होते हैं उसे कहा जाता है oil fields. There are three major oil fields in our country. अब कौन कौन सी जगह पर ये oil fields हैं? They are situated in Digboi, Assam, Ankleshwar, Gujarat and the Arabian Sea near Mumbai, Mumbai High. Right? This is petroleum. See, it's very thick. India has many refineries to refine the crude oil. Crude oil को refine करने के लिए बहुत सारी industries हैं India में, refineries हैं. These are situated at, अब ये refineries कहाँ कहाँ हैं? Kochi, Vishakhapatnam, Vadodara, Koyali, Mathura, Haldia and Barauni. Natural gas is also found with mineral oil in some oil fields. कुछ oil fields में mineral oil के साथ साथ natural gas भी मिलती. It is mainly used as fuel. Petrol and diesel are used to run automobiles and aeroplanes. Automobiles और aeroplanes को चलाने के लिए क्या यूज किया जाता है? पेट्रोल या डीजल. Kerosene and cooking gas are used for cooking. Other products from petroleum are used in making plastics and cosmetics. और जो दूसरे products हैं जो पेट्रोलियम से बनते हैं वो हैं प्लास्टिक्स, वो यूज़ किया जाता है किस, क्या बनाने में? प्लास्टिक्स बनाने में या कॉस्मेटिक्स बनाने में. सो नाउ चिल्ड्रन, स्पॉट इंस्पेक्ट सम क्वेश्चंस टू आंसर. व्हिच इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेटल, कौन सा मेटल सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है? इट इज द आयरन. आयरन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मेटल. नेम एनी टू मेटालिक मिनरल्स. Gold is a metallic mineral and iron is a metallic mineral. Name the places where copper ore is found. Copper ore kaun si jagah pe milta hai? It's found in Jharkhand and Rajasthan. Fine? Define non-metallic minerals. क्या होते हैं नॉन मेटालिक मिनरल्स? नॉन मेटालिक मिनरल्स आर दोज मिनरल्स विच डू नॉट कंटेन मेटल्स.
Which mineral is present in the water that we drink? पानी जो हम पीते हैं उसमें कौन सा मिनरल है? It is the chlorine. Fine? Now, AI fact. Artificial intelligence, AI has the ability to evaluate and alert to possible risks at mine sites. Mine site पे जो माइन में काम करते हैं लोग वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेंजरस सिचुएशंस पैदा होने के चांसेस होते हैं, रिस्क होते हैं, बहुत सारे रिस्क होते हैं. तो एआई हैज़ दिस एबिलिटी, एआई में ये एबिलिटी है कि वो इवैल्यूएट कर लेता है और अलर्ट डिक्लेयर कर देता है पहले ही कि कौन से पॉसिबल रिस्क हो सकते हैं माइंस में. नाउ कम्स द कंजर्वेशन ऑफ मिनरल रिसोर्सेज. मिनरल रिसोर्सेज का कंजर्वेशन कैसे किया जाए? मोस्ट मिनरल रिसोर्सेज आर लिमिटेड एंड टेक मिलियंस ऑफ ईयर्स टू फॉर्म. बहुत सारे मिनरल रिसोर्सेज ऐसे हैं जो बहुत कम मात्रा में अवेलेबल हैं और वो बहुत टाइम लगता है, मिलियंस ऑफ ईयर्स लग जाते हैं उनको बनने में. दे आर देयरफॉर नॉन रिन्यूएबल. इनको नॉन रिन्यूएबल मिनरल्स कहा जाता है. हियर आर सम वेज हाउ यू एंड योर फैमिली कैन हेल्प कंजर्व आवर मिनरल रिसोर्सेज. हम और हमारी फैमिली कैसे मिनरल रिसोर्सेज को कंजर्व कर सकती है? विल रीड द वेज हियर. You can reduce the use of petrol and diesel by using public transport such as state-run buses and the metro. हम पेट्रोल और डीजल का यूज़ कम से कम कर सकते हैं, उसकी जगह हमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि स्टेट रन, जो स्टेट चलाती है बसेस, उन बसेस का यूज़ करें या मेट्रो का यूज़ करें. You can take turns to drive each other to schools and offices by carpools with neighbors to save fuel. और फ्यूल को बचाने के लिए टर्न बाय टर्न, एक एक टर्न, एक बार किसी का, एक बार किसी का टर्न, एक दूसरे को स्कूल या ऑफिस छोड़ सकते हैं. A large amount of coal is used to make electricity. You must save electricity to preserve coal. और बहुत ज़्यादा कोल यूज़ होता है इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, तो हमें कोल को बचाने के लिए इलेक्ट्रिसिटी भी सेव करनी पड़ेगी. योर फैमिली कैन एक्सप्लोर वेज ऑफ यूजिंग ऑल्टरनेट सोर्सेज ऑफ एनर्जी सच एज सनलाइट टू रन एन इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस. जो आजकल सोलर एनर्जी का यूज़ हो रहा है, सोलर पैनल्स लगते हैं, उसका यूज़ करके हम वी कैन सेव द इलेक्ट्रिसिटी. सी, विंड एनर्जी इज एन ऑल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी. विंड एनर्जी भी यूज़ किया जाता है. Now, this is a catalog, children. Let's read it. Crude oil. What is crude oil? Oil in its natural state before it has been treated with chemicals. That is crude oil. Durable, long-lasting and strong. Fuel. Any material that produces heat or power, usually when it is burned. फ्यूल क्या होता है? वो चीज़ जो कि जब बर्न की जाती है, उसको बर्न किया जाता है उस मटेरियल को, तो वो हीट या पावर प्रोड्यूस करती है. Or a rock that contains large quantity of a mineral. Reserves, a supply of something that is available to be used in future. Refinery, a factory where crude oil is refined to form petrol, diesel, kerosene, etc. Refinery किसको कहते हैं? उस factory को जहाँ पे crude oil को refine किया जाता है और उससे क्या बनता है? Petrol, diesel और kerosene. Substances, a type of solid, liquid or gas that has particular qualities. Now, a look over to this chapter. Minerals are naturally present in pure form and taken out of ores. Minerals naturally होते हैं, pure form में होते हैं और उस किस में से निकाले जाते हैं? Ores में से. Minerals can be divided into metallic and non-metallic minerals. Metallic minerals include iron, copper, lead, zinc, silver and gold. We need to conserve minerals for future use. Now let's do the estimation corner. Choose the correct option. Kolar in Karnataka is famous for which mine? Kolar mein kaun sa mine hai? Kaun se mine ke liye famous hai Kolar, Karnataka ka? Gold, silver, copper, iron. It's famous for gold mine. Digboi, Ankleshwar and Mumbai High are famous for ports, oil fields, mines, coals.
They are famous for their oil fields. The most important metal that is hard and durable is copper, iron, aluminium, gold. किसके लिए कौन सा सबसे इम्पॉर्टेंट मेटल है जो कि हार्ड भी होता है और ड्यूरेबल भी होता है? इट्स आयरन. ओके, नाउ चिल्ड्रन लेट्स डू द फिल अप्स हियर. फिल इन द ब्लैंक्स. डैश इज यूज फॉर मेकिंग सीमेंट. सीमेंट किससे बनता है? सीमेंट बनाने के लिए क्या यूज किया जाता है? लाइमस्टोन. लाइमस्टोन इज यूज फॉर मेकिंग सीमेंट. लाइमस्टोन. Dash is a bad conductor of electricity. Mica is a bad conductor of electricity. Oil field is an area with many, क्या होते हैं वहाँ पे oil fields में? Oil wells. So oil fields have many oil wells. A large amount of coal is used to make, coal किस क्या बनाने के काम आता है? It's used to make electricity. Electricity. Fine. India has many refineries to refine the, क्या refine करने के लिए? Crude oil. Crude oil को refine करने के लिए refineries हैं बहुत सारी India में. Now state whether the following statements are true or false. Iron is used in electrical wires. No, this is false. Iron is not used in electrical wires. Minerals are divided into four parts. No, this is also false. They are divided into two parts. All minerals are metals. No, children, this is also false. So we write F here. Odisha has large deposits of aluminium. Yes, this is true. Limestone is a metallic mineral. No, this is false. Limestone is a non-metallic mineral. Okay? So I hope you have enjoyed this chapter. And thanks for watching this video and taking interest in the lesson. And we'll meet soon with something more new. Till then, be happy and stay blessed. Keep learning. Bye-bye.